हेलो फ्रेंड, हिमाचल ज्ञान भंडार में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड, ये नोटिफिकेशन आई है पोस्ट कोड 887 क्लर्क की पोस्ट है, उसके लिए ये नोटिफिकेशन आई है। जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा उसके लिए ये नोटिफिकेशन आई है कि कब आपका टाइपिंग टेस्ट है। तो उसकी ये पीडीएफ है। यहाँ पर कैंडिडेट के नाम, उनके फादर के नेम, रोल नंबर और जो डेट होगी टाइपिंग स्किल टेस्ट की, उसकी यहाँ पर डेट लिखी हुई है। तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। जिन भी कैंडिडेट का जो रिटन एग्ज़ाम है वो क्वालिफाई हुआ था, उसके बाद वो टाइपिंग टेस्ट के लिए क्वालिफाई हुए थे। सभी कैंडिडेट का जो टाइपिंग टेस्ट है वो 11 जनवरी को होगा। तो आप यहाँ से देख सकते हैं अपने नाम। टोटल 185 कैंडिडेट का टाइपिंग टेस्ट होगा 11 जनवरी को, क्लर्क का, पोस्ट कोड 887 का। नेक्स्ट नोटिफिकेशन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट नोटिफिकेशन है आपकी, जो आपका 3 दिसंबर 2021 को जो नोटिफिकेशन इशू की गई थी रिज़ल्ट को लेके, वो अब रिवाइज की गई है। तो यहाँ पर कैंडिडेट के नाम, उनके मार्क्स और जो उनको डिपार्टमेंट मिला है वो यहाँ पर लिखे हुए हैं। तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। थर्ड नोटिफिकेशन की बात करते हैं। तो थर्ड नोटिफिकेशन आपकी फ़ाइनल रिजल्ट को लेके है। फाइनल रिजल्ट ये आपका है पब्लिसिटी असिस्टेंट ग्रेड 2 पोस्ट कोड 865 का। तो यहाँ पर जो कैंडिडेट फाइनली सेलेक्ट हुए हैं उनके यहाँ पर रोल नंबर, नेम और उनके टोटल मार्क्स यहाँ पर लिखे हुए हैं। टोटल 8 कैंडिडेट यहाँ पर सेलेक्ट हुए हैं। तो फ्रेंड, ये थी आज की 3 न्यू नोटिफिकेशन। इसी तरह की नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहे। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन प्रेस करना भी ना भूलें, ताकि आपको जब भी हम वीडियो अपलोड करते हैं तुरंत ही आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक यू।